डियर व्यूअर्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो बना रहे हैं जो कि हम लार्ज आर्गन्स एंड वोकैबलरी वर्ड्स पे बनाएंगे जो स्टूडेंट सी एस एस या पी एम एस के एग्ज़ाम देते हैं या उसकी तैयारी करते हैं वो इस टर्म से बहुत ज़्यादा फैमिलियर होते हैं कि जार्गन्स की उनकी वर्डिंग में उनकी रिटिंग रिट्रा, राइटन रिट्रा, मतलब रिटर्न एग्ज़ाम में कितनी ज़्यादा अहमियत होती है कि अगर आप ला जो मोस्टली ला जार्गन्स होते हैं या आपके कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है इसके अलावा पॉलिटिकल साइंस का उसमें बहुत हेल्पफुल होते हैं इसके अलावा अगर आप कोई ऐसे ऐसा अटैम्प्ट कर रहे हैं जिसके अंदर कोई आप ला रिलेटेड कोई मतलब टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं तो वहाँ भी आपके पास अगर ला रिलेटेड जो चारगन्स हैं वोबलरी वर्ड्स हैं वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं तो आपके लिए कुछ मैंने मीनिंग के साथ वो जारगन्स सर्च किए हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है इसको देखिएगा इन शाला ये सी एस एस पी एम एस के जो रिटर्न एग्ज़ाम जो बच्चे देना चाहते हैं और इसके अलावा इसमें कुछ ऐसे वर्ड्स भी हैं जो व कैबलरी के लिहाज से एफ पी एस सी और पी पी एस सी में भी बहुत दफ़ा रिपीट हुए मैं वो आपको मैंशन भी करूँगा कि ये वर्ड्स मतलब कहाँ कहाँ हैं तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहला वर्ड है जी ये तो बहुत ही आसान है एक्सेप्टेंस ये तो हम सबको पता है कि इसका मतलब तक कबूलियत तो किसी एप्लीकेशन का यानी कि उसकी जो दी गई एप्लीकेशन वो एक्सेप्ट कर लिया तो उसके लिए एक्सेप्टेंस ऑफ मतलब एप्लीकेशन का वर्ड यूज़ किया था तो एक वर्ड बहुत ज़्यादा ला में यूज़ किया था एफीडेवट एफीडेविट होता है बयान हल्फी को भी कहते हैं कि हल्फनामा जो होता है एग्रीव पार्टी हमेशा वो पार्टी होती है जो कि मुतासर हो जैसे कि पाकिस्तान अब उधर यू एन में केस लेके जाता है तो वो पाकिस्तान एज ए एग्रीव मतलब जो है वो पार्टनर के तौर पर वहाँ पर जाएगा कि हमारे साथ कश्मीर के साथ ये जाती इंडिया कर रहा है तो एग्रीमेंट टू सेल का मतलब था इकरारनामा कि उसके लिए एग्रीमेंट टू सेल का वर्ड यूज किया जाता तो ये कॉन्स्टिट्यूशन लॉ पोलिटिकल साइंस या एस एस के रिटर्न एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल आपके लिए चारगनस और विकैबरी वर्ड्स हैं आगे वर्ड है एलेजड होता है मुबीना यानी सॉरी मुबैना यानी कि एलेज्ड होता है एक वर्ड होता है क्यूज होता है एक होता है सस्पेक्टेड तो जो होता है क्यूज होता है असल में जिस शख्स पे शुबा किया जाए उसको कहते हैं क्यूज तो एलेज्ड होता है जो मतलब शुबा हो उसके ऊपर तो लेज्ड वर्ड बहुत ही लेज्ड अक्यूज और सस्पेक्टेड ये तीन वर्ड्स आपस में मतलब मीनिंग में सेम भी हैं लेकिन इनका थोड़ा थोड़ा फ़र्क है ये आप अगर नेट पे सर्च करें तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे आज ही मैं देख रहा था पेयर्स ऑफ वर्ड में ये तीनों ही एक दफ़ा सी के एग्जाम में आए हुए थे लेज्ड सस्पेक्टेड और अक्यूज तो आगे वर्ड है amendment। amendment होता है असल में बेसिकली कहते हैं तरवीम को तो ये आपने अगर इवन के पाकिस्तान अफेयर में एटीन अमेंडमेंट है तो उसमें अगर आप अमेंडमेंट वर्ड से फैमिलियर हैं तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा कि पाकिस्तान आइन में इतनी अमेंडमेंट की पेपर में आया था कि ट्वेंटी फाइव अमेनमेंट क्या होती है तो आपको इस वर्ड से फेमिलियर होना चाहिए कि अमेंडमेंट होता क्या है एमिकस क्यूरे होता है अदालती मावन यानी एमिकस क्यूर वो होता है जो बंदा अदालती मावन हो यानी अदालत किसी को बताते ख़ुद भी एमिकस क्यूर कह सकती है या वो एक अटारनी जनरल जो या सुप्रीम कोर्ट में अटारनी जनरल साहब होते हैं और इसके अलावा जो अभी जैसे कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट में इमरान खान साहब के तो इन्हें अदालत का था तो वहाँ पे जस्टिस आतमलला ने कुछ के क्यूर मतलब वो बंदे भी हायर कर लिए थे जो कि वो अदालत मतलब जिनका तल्ल यानी वो अटारनी जनरल वगैरह से नहीं था तो उन्होंने दो तीन बंदे बाहर से भी मतलब जो सीनियर वकील थे उनको के क्यूरे के तौर पर अदालती मामन के तौर पर लिया था तो उनके लिए वर्ड किया जाता है एमिकस क्यूर एंटी टेररिस्ट होता है दहशत दहशतगर्दी एंटी टेररिस्ट तो ये वर्ड तो आपने सुना होगा लेकिन इसका मतलब होता है दहशत गर्दी को ख़त्म करना उसकी जड़ से ख़त्म करना एप्लीकेंट होता है हमेशा आपको पता है साइल को कहते हैं जो बंदा एप्लीकेशन लेके जाता है तो जो यूएन के अंदर सबसे पहले कश्मीर के बारे में एप्लीकेंट था वो इंडिया था और पाकिस्तान का यही सबसे बड़ा दावा है कि वो कश्मीर एक जो मुतनाज़ ही थे सिर्फ इसी बेस पे है कि इंडिया ख़ुद उसकी एप्लीकेशन लेके गया था वहाँ पर उसने कहा था इसके दरमियाँ सालस बने तो सालस तो हमेशा उस चीज़ के दरमियान बनाया जाता ना जो आपके दरमियान एक मतलब मसला हो या कोई प्रॉब्लम हो तो एरेज़ ऑफ़ लैंड रेवेन्यू होता बकाया बकायात मालिया यानी किसी भी जो आप लैंड के ऊपर रेवेन्यू होता है तो उसका जो बकाया याद रहते हैं तो उसको एरेज ऑफ़ लैंड रेवेन्यू कहते हैं क्योंकि जितनी भी ज़मीनें होती हैं उन पर कोई ना टैक्स होता है तो उसको रेवेन्यू के तौर पर इकट्ठा किया जाता है तो एरेज ऑफ़ लैंड रेवेन्यू भी कहते हैं तो आर्बिट्रेशन कौनसल ये तो आपने बहुत ही सुना होगा वर्ड आर्बिट्रेशन असल में बेसिकली आर्बिट्रेशन होता है सालसी करना तो कौंसल जो वो कौनसल जो आर्बिट्रेशन करती है उसको कहते हैं आर्बिट्रेशन कौनसल तो कई कंट्रीज जैसे कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक दफा हालात ख़राब हुए तो तो कई कंट्रीज़ ने पाकिस्तान को जैसे कि सऊदीया ने इसके अलावा यू एस ए ने आर्बिट्रेशन का रोल के लिए अपने आप को किया था अभी जंग में जो यूक्रेन रशिया की चल रही है पाकिस्तान ने उनको ऑफर किया कि वो आर्बिट्रेशन का रोल कर सकता है तो आर्बिट्रेशन वर्ड से आपको फैमिली होना चाहिए आगे वर्ड है अटैचमेंट डिस्ट्रेंट सीजर ऑफ पार्टी प्रॉपर्टी इन ऑर्डर टू ऑबटेन पेमेंट तो अटैचमेंट असल में कहते हैं कि कुर्की कर लेना सीजर सीजर असल में बेसिकली कहते हैं किसी की चीज़ दबा लेना डिस्ट्रेन कर लेना तो और प्रॉपर्टी इसको कहते हैं अटैचमेंट या डिस्ट्रेन और सीयर भी कहते हैं सीज़र सॉरी सीजर इसका मतलब होता है किसी चीज़ को कुर्की कर लेना कुर्की का मतलब आप समझिए क्या उसको दबा लेना तो आगे चलते हैं इंशाल्लाह शाला मजीद आगे देखते हैं बड़े इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं साथ रहिएगा है आगे हैं दोस्तों फैमिली लॉ जिसको मैट्रिमोनियल लॉ भी कहते हैं आयली ज़िंदगी का मतलब भी फैमिली की लाइफ होती है तो आयली ज़िंदगी के लिए मैट्रिमोनियल लॉ आपने सुना होगा फैमिली लॉ का तो आप आसानी से मीनिंग लेकिन मेट्रीमोनियल लॉ का मतलब आयली ज़िंदगी होता है फॉर्मल आईडी होती है होल्डिंग स्लिप्स के ख़तूनी भी इसके लिए उर्दू में वर्ड यूज़ करते हैं कि फार्मर की जो आईडी उसके होल्डिंग स्लिप रेवेन्यू में बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में ये फार्मर आईडी होती है हर किसान की तो फेडरल श्रे कोर्ट ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान की फेडरल श्रेया कोर्ट ने अभी भी जो रिबा के बारे में एक आयन दिया है कि ये गैर इस्लामी है उसको ख़त्म किया जाए जिसके बारे में अभी जो हमारी फेडरल गवर्नमेंट है उसने भी मतलब बाकायदा तौर पर इस चीज़ का ऐलान कहते हैं फेडेसन ऑफ पाकिस्तान यानी के पाकिस्तान या जैसे कि अभी पी डी एम की गवर्नमेंट है फेडरेशन हमेशा पूरी मतलब होती है और फेडरेशन के अंदर फिर प्रोवेंसेज होते हैं तो आगे है फुडिश्री रिलेशनशिप होता है निगाहानी तल्लु मानती तल्ल के लिए फुडिश्री रिलेशनशिप कहते हैं एफ़ आई आर जिसको फ़र्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट भी कहते हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाटर में तो फ्रीडम वो अभी भी ये खान साहब रोला ला रहे हैं कि मेरी वो एफ आई आर दर्ज नहीं हो रही तो ये वर्ड है इसका मतलब होता है फ़र्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होता है इजहार राय की आज़ादी यानी कि किसी को आपने बहुत ज़्यादा मीडिया पे सुना होगा कि जो है आज़ादी राय पे कदगुन लग गया है यानी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को ब्लॉक कर दिया गया बैन कर दिया गया तो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होता है कि इजहार राय की आज़ादी यानी किसी को भी अपने मतलब जो है राय शेयर करने का विद इन द डिफाइंड लिमिट्स जो आज़ादी होती है उसको कहते हैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन फ्रीडम ऑफ मूवमेंट होता है नकलो हरकत की आज़ादी कि आप यहाँ तक जा सकते हैं ये एरिया आपके लिए जैसे बॉर्डर से क्रॉस आप दूसरे मुल्क में उनकी ज्यादात के बगैर नहीं जा सकते तो वो आपके लिए फ्रीडम ऑफ मूवमेंट नहीं होता फंडामेंटल राइट्स होते हैं ये बड़ा टर्म यूज होती है कि डिफ़ाइन द फंडामेंटल राइट या मोस्टली लोग कह देते हैं इट इज़ माई फंडामेंटल राइट ये फंडामेंटल राइट है इसकी वायोलेशन फंडामेंटल राइट्स की है तो फंडामेंटल फंडामेंटलाइस पता होता है बुनियादी हकूक़ यानी जो कि बाई नेचर हकूक है कैंसलेशन होता है मनसूखी किसी चीज़ को ख़त्म करना तो ये वर्ड यूज़ बड़ा लाभ में इम्पोर्टेंट है आगे रेबोकेशन होता है और रेवोकेशन ऑफ पावर अटॉर्नी तो कैंसलेशन भी इसके लिए कहते हैं वो का मतलब असल में होता है किसी चीज़ को ख़त्म करना मनसूख करना तो वो रेबोकेशन ऑफ पावर ऑफ अटॉर्नी भी होता है केस डायरी होती है यानी कि जिस जो केस जिन डायरीज के अंदर सेव किया के तो केस डायरीज के लिए काज ऑफ एक्शन होता है अपनाए नालश ताबा के लिए वर्ड यूज किया जाता है आगे वर्ड है दोस्तों जो है वो है जी काज लिस्ट ये इन आखिरी हमारा पेज है इसके बाद भी ये वीडियो ख़त्म हो जाएगी काज लिस्ट होता है फरिस पेशी यानी कि जो आपके सामने अदालत में पेश की जाती है कि ये ये मतलब जो पेशगी के दौरान तो उसको कहते हैं वो कहते हैं जज मांगता होता है कि काज लिस्ट लाओ सर्टिफाइड कापी होती है मुस्तका नल नकल जो होती है तो वो कहता है इसकी और कॉपी सर्टिफाइड कापी के जिसके ऊपर तस्दीक की हो चार्ज क्रिमिनल लॉ फर्द जुर्म के लिए यूज़ किया जाता है सरकम टेंशल एविडेंस होता है कुरानी शहादत के लिए उसको क्या आता है सरकमस्टेंशियल एविडेंस तो सिविल होता है दीवानी यानी जो ये सिविल कोर्ट के लिए जैसे सिविल मिसलिनियस होता है दीवानी मुतफरक तो आगे वर्ड है कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर होता है मजमू जबता दीवानी तो जो सिविल असल में बेसिकली सिविल होते हैं कि जो लोकल मतलब चीज़ें होती हैं जैसे कि गवर्मेंट के अंदर सिविल डिपार्टमेंट्स होते हैं यानी सरकारी जिसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं तो सिविल असल में बेसिकली सरकारी वर्ड था तो सिविल मैथिलीनियस के सरकारी मुतफर्क कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर सरकारी मजमू जबता तो ये वर्ड देखिए ये बहुत दफा एम सी क्यूड में आता आ चुका है कि हैगनाइजेबल होता है काबिल काबिल दस्तंदाजी यानी कागनीजेबल ऑफेंस कहते हैं काबिल दस्तंदाजी करने को तो ये वर्ड बहुत ज़्यादा यूज़ हो चुका है कंपटीशन ला होता है मुस्बतती कानून के लिए कंपटीशन ला कंप्लेंट होता है इस यानी दरखास्त जो कंप्लेंट की जाती है कंप्लेंट कम्प्लेंटेंट होता है कम्प्लेंट होता है यानी मुस्त दरख्वास्त देने वाला कंप्रोमाइज डीड होता है राजीनामा के यानी कोई फ्री का अगर वो मान गया है तो सुलह करना चाहता है उसका कंप्रोमाइज डीड होता है कंपनसेशन फॉर हर्ट होता है अर्श तो यानी कहीं कंपनसेशन फॉर हर्ट के उसकी जो जिसको हम कहते हैं कि वो उस बंदे ने अपनी अदियत दे दी तो वो उसके लिए कंपनसेशन फॉर हार्ट कवर यूज़ किया जाता है तो चलिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें दूसरे दोस्तों से शेयर करें आपके देखने का बहुत शुक्रिया थैंक यू सो मच फीमानी हाफ़ी